बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बसमीमकूम वेलकम टू माई चैनल ग्रोइिंग ग्रीन आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं गमले के लिए एक बेहतरीन मिट्टी का कम्बिनेशन जिसमें मुख्तलिफ किस्म के अज्जा हम शामिल करेंगे इसमें मिट्टी जैसे कि मैंने शुरू में कॉम्पोनेंट्स के नाम लिखे हुए हैं इसमें आम मिट्टी या भल वाली मिट्टी जो जिसको कहते हैं वह हम शामिल करेंगे ये चार हिस्से होगी उसके बाद दो हिस्से जो है इसमें रेत दो हिस्से इसमें जो नामियाती खाद या ऑर्गेनिक कंपोस्ट होती है वो शामिल करेंगे एक हिस्सा पर लाइट का एक हिस्सा इसमें हम डालेंगे गोबर की खाद और दो हिस्से इसमें कोकोपीट, यानी कि जो नारियल की छाल होती है वो हम शामिल करेंगे नामियाती खाद से इसमें आपको न्यूट्रेन मिलेंगे पौधे के लिए जबकि पर लाइट जो है ये एक बहुत ही लाइट मटेरियल है जो कि पानी को अपने अंदर जल्द करके रखता है और जिस वक़्त आप पानी नहीं भी देते उस वक़्त भी ये काम में आता है इसमें पानी जो स्टोर रहता है इसी तरह से कोकोपीट भी जो है नमी बरकरार रखती है रेत जो है हवा के गुजरने के लिए एक बड़ा बेहतरीन मीडियम है कि जिसको आप शामिल करें तो इन सब चीज़ों का बहुत फ़ायदा है वैसे भी आजकल मिट्टी से हट के लाइट जो जितने मटेरियल्स हैं उनको शामिल किया जाता है जिससे भी अच्छी तरीके से पौधों की नगेदाश्ती होती है अब इन सब अज्जा को आप छोटे से बेलचे की मदद मतलब से जो घर में अमूमा दस्याब ही होता है और मैंने अपने टूल्स के सेक्शन में भी आपको इसके मतलब इंफॉर्मेशन दी है इसके साथ आप मिक्स कर लें एक बड़ा बेहतरीन सा एक कम्बिनेशन बनेगा मिट्टी का गमलों के लिए इसमें पौधे बड़े अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे मैंने अपना जो कैक्टस का एक सेटअप लगाया हुआ है उसके लिए मैंने ये मिट्टी तैयार की थी ये इस वक्त जो है ये तो मैं दूसरे गमलों में इस्तेमाल करूँगा लेकिन इससे पहले मैंने इस्तेमाल किया हुआ है तो इसमें बहुत अच्छे तरीके से वो ग्रो कर रहे हैं बड़े अच्छे तरीके से उनकी नरिशमेंट वग़ैरह भी साथ साथ उनको मिल रही है हालांकि उसके लिए इतना लंबा चौड़ा इन खादों की ज़रूरत नहीं होती लेकिन ये बहरहाल फिर भी बेहतरीन है आज की वीडियो के लिए बस इतना ही इन अगले सब्जेक्ट के साथ अगले किसी मौजू के साथ आपके साथ फिर मुलाकात होगी किसी वीडियो में तब तक की इजाज़त दीजिए और इसके साथ साथ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे हमारी नई आने वाली अपडेट्स के साथ शेयर होती रहेंगी तब तक के लिए इजाज़त अल्लाह हाफि अपना ख्याल रखिए